Assalamu alaikum my dear friends, my dear YouTube family. How are you? I hope guys you will be fine and good, doing very well. So back again with another very beautiful and stylish and amazing lighting decorations ideas. आज की वीडियो में आप फ्रेंड्स के लिए भी मैं अपने चैनल पर भी बहुत ही ब्यूटीफुल लाइटिंग की आइडियाज दिख रही हूँ गाइस। आप फ्रेंड्स मेरे चैनल पर भी देखिएगा और इस तरह से आप गाइस खुद भी मेरी वीडियो को एंजॉय करते रहेगा। आई होप गाइस आप फ्रेंड्स को भी मेरी आज की वीडियोस बहुत ही ज़्यादा पसंद आती रहेंगी और आप फ्रेंड्स भी मेरी वीडियो को इस तरह से ही एंजॉय करते रहेंगे। लास्ट तक मेरी भी वीडियो को देखते रहिए और आप खुद भी गाइस मेरी भी वीडियो को ज़रूर सपोर्ट करते रहेंगे। जैसे कि मैं आप फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर बहुत ही ब्यूटीफुल इनमें मैं आप फ्रेंड्स के लिए अपने चैनल पर लाइटिंग की डेकोरेशंस लेकर आ रही हूँ। 1 by 1 लाइटर्स के साथ साथ भी बेस्ट वीडियोस और बेस्ट डिजाइनिंग्स भी देखने को मिलते हैं गाइस। आर पेटेंट्स और न्यू वीडियोस भी आप फ्रेंड्स के लिए भी मैं अपने चैनल पर भी लेकर आती रहूँगी। तब तक आप फ्रेंड्स में मेरे चैनल पर भी देखते रहेंगे और इस तरह से गाइस आप खुद भी मेरी वीडियो को भी ज़रूर एंजॉय करते रहेंगे। इंशाल्लाह मैं आप फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर भी लेटेस्ट न्यू वीडियोस के साथ साथ भी गाइस आल लाइटिंग की डेकोरेशंस लेकर आ रही हूँ। न्यू पैटर्न्स आप फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर भी लेकर आ रही हूँ। लाइटिंग की डेकोरेशंस भी आप फ्रेंड्स के लिए भी मैं अपने चैनल पर भी लेकर आ रही हूँ। लाइटिंग की डेकोरेशंस के साथ साथ गाइस आप इवेंट की डेकोरेशंस भी देख सकती हैं और इनमें भी मैं आप फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर इवेंट की डेकोरेशंस, होम डेकोरेशंस, फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर बेसिक होम की डेकोरेशंस के साथ साथ लाइटिंग की डेकोरेशंस और लेटेस्ट इनमें भी न्यू वीडियोस के साथ साथ न्यू पैटर्न्स में देखने को मिलते रहेंगे। तो तब तक आप गाइस पर भी मेरे चैनल पर भी देखिएगा। इसी तरह से आप फ्रेंड्स में मुझे अपने दुआ में याद रखिएगा। अगर आपने मेरे चैनल पर ऐसी बेस्ट लाइटिंग डेकोरेशंस के साथ साथ आपने डिफरेंट लाइटिंग की डेकोरेशंस भी देखनी होगा तो आप फ्रेंड्स में मुझे इसी तरह से ज़रूर बताते रहिएगा। तक मैं आप फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर भी लेटेस्ट और न्यू वीडियोज़ के साथ साथ आल आइडियाज़ और न्यू लाइटिंग की डेकोरेशंस के साथ साथ बेस्ट वीडियोज़ भी वैसे आपको इनमें भी मैं अपने फ्रेंड्स के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल लाइटिंग की डेकोरेशंस दिखा रही हूँ। कितनी ब्यूटीफुल वेडिंग की भी डेकोरेशंस देखने को मिल रही हैं। इनमें भी आल आइडियाज़ के साथ साथ बेस्ट वीडियोस और बेस्ट डिजाइनिंग्स देखने को मिलते रहेंगे गाइस। और आल पैटर्न्स भी मैं आप फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर भी लेकर आती रहूँगी। तो तब तक आप फ्रेंड्स भी मेरे चैनल पर भी देखते रहेंगे गाइस। इसी तरह से आप फ्रेंड्स भी मेरी वीडियो को भी ज़रूर एंजॉय करते रहेंगे। तक मैं इंशाल्लाह फ्रेंड्स के लिए भी अपने चैनल पर भी बेस्ट और बहुत ही लेटेस्ट गाइस मीडिया फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं गाइस कि आप फ्रेंड्स के लिए भी मैं अपने चैनल पर भी इसी तरह से न्यू पैटर्न्स के साथ साथ न्यू आइडियाज़ भी देखने को मिलेंगे और बहुत ही ब्यूटीफुल गाइस आप फ्रेंड्स के लिए अपने चैनल पर लाइटिंग के डेकोरेशंस के साथ साथ भी बेस्ट वीडियोस और न्यू आइडियाज़ भी देखने को मिलेंगे गाइस आल आइडियाज़ के साथ साथ। टेक केयर फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।